सो हेलो दोस्तों, आज हम सुबह सुबह लेके चल जाते हैं इन दोनों को घुमाने। उसके बाद चले जाते हैं दोस्त के ट्यूबवेल में, जहाँ से लेके आए टोया खोदने वाली। फिर आते हैं हम घर। घर आके खाते हैं हम आइसक्रीम, हमने रात बनाई थी। फिर हम चले जाते हैं बाजार। बाजार से जाते हैं लेने हम सामान लेने के बाद आ जाते हैं घर। घर आके देखते हैं पूड़ी छोले बन रहे हैं। जब तक पूड़ी छोले बन रहे हैं हम रायता बना लेते हैं। फिर हम खाते हैं पूड़ी छोले और रायता। फिर हम चले जाते हैं दुकान पे, वहां से नींबू और पुदीना और सोडा लेके आ जाते हैं। घर आके बनाते हैं हम मॉकटेल। फिर पीते हैं मॉकटेल। मॉकटेल पीने के बाद हम चले जाते हैं शाम को इनको घुमाने। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, ऐसी और वीडियोस देखने